सर्दियों का मौसम आ गया है, बार बार आपको सर्दी जुकाम हो जा रहा है, कुछ भी आप ठंडा खा रहे हैं तो आपके गले में दर्द हो जा रहा है, तो इस सिंपल इम्यूनिटी ड्रिंक आपको डेली रूटीन में ऐड करना है। अगर आप मेरे पेज में नहीं जुड़े हैं तो मेरे पेज को फॉलो करना ना भूलें। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, एक पैन लेना है, उसमें आपको 1 गिलास पानी ले लेना है, उसमें आपको तुलसी, अदरक, हल्दी और काली मिर्च को डाल देना है। 10 से 15 मिनट के लिए आपको इसको उबाल लेना है और सुबह खाली पेट इस ड्रिंक को ले लेना है। आपके शरीर की इम्यूनिटी पावर बढ़ जाएगी और आपके बॉडी में स्ट्रेंथ आ जाएगी।